हे गाइस, मेरा पे नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे वन प्लस नॉर्ड CE2 लाइट 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का साउंड्स शो नहीं होता, साउंड्स प्राप्त नहीं होता आपके फ़ोन में, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड नीचे में आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो आपको साउंड्स मोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो आपको यहाँ पे 3 ऑप्शन दिए जाते हैं, रिंगिंग, वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड वाला ऑप्शन सेलेक्ट होगा तो आपको किसी भी चीज़ का आपको जब भी नोटिफिकेशन प्राप्त होगा तो आपको साउंड्स शो नहीं होगा। तो आप क्या करिएगा, रिंगिंग वाला ऑप्शन को सेलेक्ट कर दीजिएगा। तो आपको जब भी कोई भी किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन करेगा, नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होगा तो आपको साउंड्स भी प्राप्त होगा। तो यहाँ से आप रिंगिंग कर दीजिएगा तो आपको साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा आपके फ़ोन में। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप रिंगटोन सेट कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन टोन को सेट कर दीजिएगा। वाइब्रेट ऑन रिंग की बात करें तो गाइस आप इसे जैसे ही ऑन करेंगे तो आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। आप जैसे ही वाइब्रेट ऑन रिंग वाला ऑप्शन को ऑन करेंगे तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।